फ्रेंड्स, मैं हूं ऋतु और आपका स्वागत है मेरे किचन में। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ एक मफिन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करके इसकी रेसिपी और इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। फ्रेंड्स, आज हम दो टाइप के मफिन बनाएंगे, टूटी फ्रूटी मफिन और चीज़ मफिन। और इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 2 एग्स, 2.5 कप मैदा, 1.5 कप दूध, बेकिंग पाउडर, वनीला एसेंस, टूटी फ्रूटी, ग्रेटेड चीज़, पाउडर शुगर और अनसॉल्टेड बटर। और ये है मफिन बनाने का मोल्ड और बटर पेपर। सबसे पहले हम मैदे में 1.5 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे और दोनों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक अलग बाउल में 2 एग्स को डाल के हम उसको अच्छे से बीट कर लेंगे। व्हिस्क से भी आप इसको बीट कर सकते हैं। एग्स को अच्छे से बीट कर लेने के बाद हम इसमें आधा कप शुगर पाउडर डालेंगे। अब हम डालेंगे हाफ कप अनसॉल्टेड बटर। तो चलिए इसे हम फिर से बीट कर लेते हैं। हम इसको तब तक बीट करेंगे जब तक ना ये एक क्रीमी मिक्सचर बन जाए। अब हम इसमें डालेंगे 1.5 कप दूध। चलिए दूध को मिक्स कर लेते हैं। दूध को मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैदा डालेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। केक का बैटर तैयार करने के टाइम एक साथ सारे मैदे को कभी मत डालिए। मैदे को थोड़ा थोड़ा करके डाल के हमने एक मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का स्मूथ बैटर बना लिया है। अब हम इसमें 1 टीस्पून वनीला एसेंस डाल देंगे। वनीला एसेंस को हम स्पून से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर तैयार हो चुका है। अब हम ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में 8 से 10 मिनट तक प्री हीट कर लेंगे। हम बैटर को 2 बाउल में अलग कर लेंगे। अब हम एक बैटर में टूटी फ्रूटी को ऐड करेंगे। टूटी फ्रूटी ऐड करने से पहले हम टूटी फ्रूटी में थोड़ा सा मैदा मिक्स कर लेंगे ताकि बेक होने के टाइम टूटी फ्रूटी नीचे ना चला जाए। ये टूटी फ्रूटी होममेड है और इसके रेसिपी का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएंगे। अब टूटी फ्रूटी को बैटर के साथ हल्के से मिक्स कर लेते हैं। अब हम दूसरे वाले बैटर में ग्रेटेड चीज़ को डालेंगे। मैंने यहाँ मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई और चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। बैटर को डालने से पहले हम इस पेपर को अच्छे से बटर से ग्रीस कर लेंगे। अब एक रो में हम टूटी फ्रूटी वाले बैटर को डालेंगे और दूसरे रो में चीज़ वाले बैटर को डालेंगे। अब हम थोड़ा सा टूटी फ्रूटी और चीज़ का टॉपिंग डाल देंगे। ओवन प्री हीट हो चुका है, तो चलिए अब हम बैटर को बेक होने के लिए ओवन में रख देते हैं। 180 डिग्री सेल्सियस पे 40 से 45 मिनट तक हम इसको बेक करेंगे।
अराउंड 40 से 45 मिनट्स बाद हम मफ़िन को ओवन से निकाल लेंगे। अब हम मफ़िन के अंदर एक टूथपिक को हल्के से इंसर्ट करेंगे। अगर टूथपिक क्लीन निकल आए तो इसका मतलब है मफ़िन अच्छे से बेक हो चुका है। तो दोस्तों तैयार है टूटी फ्रूटी मफ़िन एंड चीज़ मफ़िन। दोस्तों अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो वीडियोस को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा।